गन्ने का रस बेचने वाली बिल्ली। एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक बिल्ली रहती थी। उसका नाम था बिल्लो। बिल्लो बिल्कुल अलग थी। उसे दूध नहीं, गन्ने का रस पसंद था। एक दिन उसने सोचा, अगर मुझे इतना पसंद है तो औरों को भी जरूर पसंद आएगा। क्यों ना गन्ने का रस बेचने का धंधा शुरू करूं। अगले ही दिन बिल्लो एक ठेला लेकर आई। उस पर गन्ने रखे, एक छोटी सी मशीन लगाई और एक तख्ती टांगी। बिल्लो का ठंडा रस पीकर भूल जाओ प्यास। गांव वाले पहले तो हैरान हुए, बिल्ली और रस की दुकान। लेकिन बिल्लो की मुस्कान और उसका ठंडा मीठा रस इतना लाजवाब था कि सब लाइन में लगने लगे। बिल्ली बहुत समझदार थी। वो साफ सफाई रखती, पैसे ईमानदारी से लेती और बच्चों को फ्री में आधा ग्लास देती। उसकी दुकान इतनी मशहूर हो गई कि पास वाले गांव से भी लोग आने लगे। एक दिन एक चालाक लोमड़ी आई और बोली, बिल्लो, तुम तो बहुत पैसे कमा रही हो, चलो पार्टनरशिप कर लो। बिल्लो मुस्कुराई और बोली, लोमड़ी बहन, तुम पार्टनर बनने आई हो या दुकान हथियाने। लोमड़ी शर्मिंदा होकर चली गई और बिल्लो ने फिर से रस बनाना शुरू किया। आज भी बिल्लो का रस सबसे मीठा माना जाता है, क्योंकि उसमें सिर्फ गन्ने का नहीं, उसकी मेहनत और ईमान